Junior coders, this is Vasundha Sharma, your mentor at Coding Blogs Junior, and today is the second session of Scratch programming. So today we are going to learn a very famous game, I'll say, and some of you have requested me, so here we go. The Dino game. अब इसको ध्यान से देखना एंड समझना कि ये कॉस्ट्यूम कैसे चेंज कर रहा है. ट्रीज, ये डायनासोर कहाँ से आ गया? ओके, लुक एट द ट्रीज कि वो कैसे चेंज हो रहे हैं. लुक एट द डायनासोर्स कॉस्ट्यूम कि वो कैसे चेंज. ओके, नाउ आई लॉस्ट इट हियर, मैं हार गई. एंड अब ये गेम के बारे में हम आगे सीखते हैं. सिर्फ बनाना ही नहीं, इसे समझना भी है. सो वी विल लर्न हाउ द स्प्राइट वॉज वॉकिंग. It was working with a forever loop, वो भी समझेंगे. Dinosaur कैसे jump कर रहा है, and then trick of obstacle जो trees आ रहे थे. And let's get started. In the end, I'll also tell you कि इसका link कैसे share करें to your friends and to me on Discord for submitting your sample. Open a new project, name it Dino Game, and then we want a three sprites which are going to be one dinosaur. Then it's going to be the floor we are walking on, and then it's going to be the obstacle that is going to be tree. Let's start making them. So after renaming it, we want to make our dinosaur and other sprite. For that, open a new Google tab, type Google dino sprite frame for the dinosaurs and find your perfect one. I'm having this, I'm copying it and choosing it to remove the background. For that, type remove.bg and just control V there. Paste it and download it. You'll get it in your computer. Now we can upload it easily on our Scratch. First, remove this cat, we don't want it. And then choose the sprite. Choose the upload button and then upload it from your computer. It's done. Okay, you got it here. Now we want to go on costume, and there are so many frames. अब हमें इसे अलग अलग करना होगा. वी नीड टू डिस्ट्रीब्यूट इट. फॉर दैट अपलोड वन मोर, कॉपी इट, पेस्ट इट, पेंट पेस्ट, पेंट पेस्ट. दैट्स इट वी नीड टू डू. वी नीड टू कॉपी इट वंस एंड देन पेस्ट. अभी वी नीड टू डू देम सेपरेट. ओके, सो फॉर दैट सेलेक्ट दैट एरिया. ओके, दैट इज इन वेक्टर. So we need to convert them into bitmap, otherwise वो सारा चला जाएगा. Convert it into bitmap, then select it, and then press the backspace. It will be deleted. You have to be careful that everything should be deleted. Now get back this to the center. Alright, and do it with the other sprites as well. Select it, backspace, select move, backspace, select the rest one. Bring it to the center. Okay, and do the rest with the other sprites too. Then it's a tone for the ground we want to make. Okay, for that again choose a new sprite. We want to paint it. Okay, and then I'm just choosing a simple line. I am having its outline broader, maybe more broader. That's it. And then set the color saturation to 0 and brightness to something 820. Then press the shift to make a perfect straight line. Okay, pressing shift will give you perfect straight line, and then you can have some little dots. Actually, I'm just going to have this color. I'm picking the color, same color, because I want to have it same. Now just see the magic of the brush. Have a little dot so that it gives us the desert look. Okay, I think that's it. Okay, yeah, one more. That's it, the floor is done. And then it's done for the obstacle, the tree. It's very easy, just use the paint and set the color, it's gray, and just draw. Simple, easy, draw it. And that's it, I guess. And we can see the dinosaur is so small and trees so big right now. So I'm just changing the shapes, make the dino bigger and the tree smaller. I'm just setting this positions and making the tree maybe 60 or maybe more smaller. Let's try something like 40. Yeah, it works. And replace them. I think that
that's it for the designing. अगर we know the flipbook, अगर मैं एक एक पेज पलटती जाऊँ तो मुझे लगता है कि वो चीज़ चल रही है. इधर भी हम वही करेंगे, हम इसकी एक एक कॉस्ट्यूम बदलते जाएंगे जल्दी जल्दी जल्दी. सो वॉट आई एम गोइंग टू डू, वेन द ग्रीन फ्लैग क्लिक्ड, मुझे चाहिए जैसे ही कोई भी यूजर कोई भी प्लेयर हमारा गेम खेलने आए, ग्रीन फ्लैग तो क्लिक करेगा ही करेगा, जैसे ही वो क्लिक हो देन आई वॉन्ट कि इसकी नेक्स्ट कॉस्ट्यूम हो जाए, वो हमें लुक्स में से आएगी. ओके आई एम जस्ट टर्निंग इट टू नेक्स्ट कॉस्ट्यूम, लेट्स टेस्ट इट. यहाँ पे क्लिक करने से भी वी कैन टेस्ट इट. ओके नेक्स्ट कॉस्ट्यूम वन बाय वन हो रही है, सो लेट मी टेक इट टू द फॉर एवर लूप. ठीक है, मैं चाहती हूँ कि ये चीज़ बार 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 होती रहे. सो वट आई एम गोइंग टू डू, ये कंट्रोल है फॉर एवर का, हमारे हाथ में कंट्रोल है, सो वी विल गेट इट इन द कंट्रोल ओनली. आई पुट इट हियर एंड लेट्स टेस्ट इट नाउ. दैट्स क्रेजी, इट्स लाइक वेरी फास्ट. सो वॉट वी आर गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू से कि नेक्स्ट कॉस्ट्यूम करो, वेट करो थोड़ा सा एंड देन नेक्स्ट कॉस्ट्यूम करना. सो ये एक लूप में है, तो मुझे बस इसको क्या कहने की जरूरत है कि नेक्स्ट कॉस्ट्यूम करने के बाद छोटू सा वेट करो, लाइक 0.1 सेकेंड भी करोगे तो चलेगा. लेट्स सी दिस, या बेटर थोड़ा सा इसको थोड़ा और कम कर देते हैं. लेट्स मेक इट 3, नाउ टेस्ट इट. ओके बेटर, या परफेक्ट. So this is how it works and you can do it with the several of the frames. Okay, चलो इसको रुका देते हैं, ये थक गया होगा. अब इसको jump कैसे कराना है, I'm going to tell you very easy method to make it jump. Okay, तो इसको jump कराने के लिए we just want कि जब भी हमारा user space की press करे, so I just tell you कि वो space की press करे देन उसको जंप करना है. लाइक अब यहाँ पे देखते हुए चलते हैं कि जंप करना मतलब ऊपर जाना है. ऊपर लाइक स्टैंडिंग लाइन इज वाई, ठीक है, और ऊपर जाने में वो पॉजिटिव होती है. तो स्टैंडिंग लाइन इज वाई एंड अबव इज पॉजिटिव, दैट मीन्स वी नीड टू इंक्रीज सम, वी नीड टू चेंज द पॉजिटिव वाई. ओके सो इफ आई take it from the motion and if I say it to just change its y by 10, okay, I want to make it jump. मैं चाहती हूँ ऊपर जाए and नीचे आ जाए, तो मैं चाहती हूँ कि y थोड़ा change करे और फिर नीचे भी आ जाए उसी position पे. तो हमें y दोबारा से change कराना पड़ेगा like to minus 10. तो positive minus और negative is zero, right? तो अगर मैं इसे यहाँ put करती हूँ, आई जस्ट टोल्ड यू ना पॉजिटिव और नेगेटिव जीरो हो गया. मैं अगर स्पेस क्लिक करती हूँ, इट्स नॉट जंपिंग. सो वॉट आई नीड टू डू, आई नीड टू गो इन कंट्रोल्स, आई कुड डू दिस. अगर मैं इसको बीच में बोलूँ कि एक सेकेंड का वेट करो, ओके इट्स वर्किंग, इट्स नॉट वर्किंग दैट मच ग्रेट. सो वॉट आई एम गोइंग टू डू, एक और ट्रिक है बहुत ही मस्त सी, ठीक है, आई एम गोइंग टू से इट टू रिपीट दीज थिंग्स 10 times. ओके दिस ऑल्सो एंड दिस ऑल्सो, तो ये इस प्रोसेस में एंगेज हो जाएगा. हाँ सो ये इस प्रोसेस में एंगेज हो जाएगा, ये पहले रिपीट करेगा इसको 10 times एंड देन रिपीट करेगा इसको 10 times. नाउ लेट्स मेक इट वर्क, इट्स वर्किंग, इट सीम्स लाइक इट्स जंपिंग, राइट, वी कैन यूज दैट. Cool, no? So now I just need to make it down here. तो ये मेरा डायनासोर कहीं पर भी उठ के ना चला जाए, तो मुझे इसे कहना पड़ेगा कि जब भी हमारा गेम स्टार्ट हो, दैट मीन्स ग्रीन फ्लैग क्लिक हो, तो दोबारा से इस लोकेशन पे आ जाए. तो इस लोकेशन का एक्स और वाई पोजिशन यहाँ पे मॉडिफाई हो गया है, ठीक है. अगर मैं इसको ज़रा सा भी हिलाती हूँ, सो यू कैन नोटिस इट हियर, अगर मैं इसको ज़रा सा भी हिलाती हूँ तो उस पर नंबर्स चेंज हो जाते हैं. See, they changed. So मैं यहाँ पे, मेरे को चाहिए यहाँ पे आ जाए. Okay. So I'm just going to take this number, go to x and y, and take it here. Simple and easy. So when I do it like this, and if I want to make it jump, so it will jump. Cool. So now what is a time? अब क्या बारी है? अब क्या करना है हमें? ये तो हो गया. Dinosaur तो jump कर रहा है. लेकिन अब ये tree कैसे आएगा? और इसके लिए एक ट्री हमें कितने सारे लाने पड़ेंगे?
उसकी भी छोटू सी ट्रिक है, देखें। ओके, सो आई वॉन्ट दिस ट्री। अच्छा, मेरे को इस ट्री की लाइक कैक्टस की कोडिंग करनी है, तो मैं इस कैक्टस पे जाऊंगी। ठीक है, कैक्टस पे जाने के बाद मुझे इसको बोलना है कि आप भाई साहब यहाँ से चल के और यहाँ पे आ जाए, यहाँ से चल के और यहाँ पे आ जाइए। ठीक है, तो मेरे को इसको कहना पड़ेगा, पहले तो ये कहीं पे भी हो ना, अगर मुझे इसको कहना पड़ेगा गो टू दिस पोजिशन। और अभी हमने यूज किया है गो टू ब्लॉक, तो गो टू दिस पोजिशन, ये नंबर यहाँ पे ऑलरेडी आ चुके हैं। यू कैन ऑल्सो सी यहाँ से इसके एक्स और इसका वाई सिमिलर है यहाँ गो टू वाले में। तो मुझे चाहिए कि भाई साहब आप पहले तो यहाँ आ जाए। कब आए? जब इवेंट कौन सा? ग्रीन फ्लैग। व्हेन द ग्रीन फ्लैग क्लिक, आई वॉन्ट दिस ट्री टू गो टू दिस इनिशियल पोजिशन। वेयर एवर इट विल बी, इट विल गो टू दिस इनिशियल पोजिशन। देन आई वॉन्ट इट टू ग्लाइड फ्रॉम हियर टू हियर। ओके, आई वॉन्ट इट टू ग्लाइड फ्रॉम हियर टू हियर, लाइक स्लाइड और ग्लाइड, यू कैन से एनीथिंग। ये यहाँ से चल के वहां चला जाएगा। तो आई वॉन्ट इट टू ग्लाइड फ्रॉम हियर। ग्लाइड इज एक मोशन है, मूवमेंट हुई, मोशन में मिलेगा। तो ग्लाइड ये रहा फॉर 1 सेकेंड, एंड एट दिस एक्स एंड वाई, देखो ये मॉडिफाई हो चुके हैं। ये जो हमारा यहाँ पे जिस टाइम पे खड़ा है ना, वही नंबर आएंगे यहाँ पे। तो मैं इसको यूज कर रही हूँ। अच्छा, एक चीज हमें ध्यान देने की जरूरत है कि जो हमारी स्लीपिंग लाइन होती है वो होती है एक्स और सॉरी वाई, सॉरी या एक्स। तो यहाँ पे वाई कॉन्स्टेंट होता है, जो हमारी स्लीपिंग लाइन होती है वो होती है एक्स और वहाँ पे वाई कॉन्स्टेंट होता है। तो अगर मैं इसको स्टार्टिंग में वाई 110 बोल रही हूँ, तो मुझे यहाँ पे भी करेक्ट करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पे 110 ही लिखना पड़ेगा, नहीं तो वो टेढ़ा स्लाइड करके जाएगा। ओके, एंड दिस इज फॉर 1 सेकेंड। अब इसको चला कर देखते हैं इफ इट्स वर्किंग। ओ या, इट्स वर्किंग, राइट? सो नाउ आई वॉन्ट दिस टू हैपन फॉर एवर। ये तो सिर्फ एक ही बार हुआ ना, लाइक इफ आई क्लिक इट, रुक गया। तो यही द ट्रिक है फॉर एवर की। जस्ट लाइक आई मेड इट इन द डायनासोर, आई सेट इट टू चेंज द कॉस्ट्यूम फॉर एवर। अपने आप करते रहो मेहनत, हम ही नहीं करनी। तो नाउ जस्ट लाइक इन हियर ऑल्सो आई हैव टू से इट, डू दिस स्टेप फॉर एवर, हमेशा ही करना है ये चीज। तो फॉर एवर कंट्रोल में आएगा, ले लो इसको, रख दो इसके अंदर। एंड व्हेन आई क्लिक इट, इट विल हैपन। सी, हम स्प्राइट लैब में कितने झमेले करते थे बिहेवियर बनाने के लिए, और यहाँ पे कितना इजी है मैन, दिस इज रियली ऑसम, नो? सो ये काम तो हो गया, लेकिन अब क्या हमें ऑब्स्टिकल ऐड करने के लिए बहुत सारा करना पड़ेगा? लाइक एक और ट्री ऐड करें, और लाइक अगर मुझे 10 ऑब्स्टिकल चाहिए तो 10 ट्री ऐड करें अंदर, उसके 10 अलग कोड्स। बट आई टोल्ड यू दैट आई एम गोइंग टू टेल यू वन वेरी इजी ट्रिक। ओके, नाउ गो टू द कॉस्ट्यूम, ऐड अ कॉस्ट्यूम टू ड्रॉ, एंड जस्ट टेक अ पेंट टूल, ड्रॉ इट, ड्रॉ फ्रेम्स। ओके, ड्रॉ फ्रेम्स, और जैसे हम इस डायनासोर का चेंज कर रहे हैं वैसे ही हम इसका भी चेंज कर देंगे। ओके, कुछ ज़्यादा बड़ा हो गया, सो यू नीड टू मेक इट अकॉर्डिंग टू दिस साइज। जितना ये है उतना ही ये होना चाहिए, नहीं तो वो डायनासोर उस पर अटक जाएगा, राइट? सो लाइक इरेज सम ऑफ दिस मे बी, एंड बी केयरफुल ऑफ द नेक्स्ट वन, एंड देन वी आर गोइंग टू टेक अनदर कॉस्ट्यूम, पेंट इट, ड्रॉ समथिंग एल्स। ओके, इट्स ओके, कूल, कुछ भी बना दो, लाइक कैक्टस, बस हमें वही तो बनाना है। वी कैन ऑल्सो एड वन मोर एंड जस्ट पेंट इट, एंड देन हैव इट लाइक स्टोन मे बी, समथिंग, एनीथिंग। ओके, वी कैन फिल इट अप ऑल्सो। ओके, सो नाउ सिंपल इजी, आई विल से व्हेन आई क्लिक दिस, वेट अ मिनट, व्हेन आई क्लिक दिस, आई वॉन्ट अ फॉर एवर थिंग विच इज गोइंग टू बी चेंज कॉस्ट्यूम। सॉरी, फॉर एवर हमारे पास पहले से ही है, तो ये इस पोजिशन पे आके ग्लाइड करेगा यहाँ पे, एंड देन मैं इसको कह सकती हूँ कि नेक्स्ट कॉस्ट्यूम कर लो भाई, अपनी अपने नेक्स्ट कॉस्ट्यूम पे आ जाओ। लेट्स सी हाउ इट वर्क। ओके, द स्टोन, द ट्री,
another tree. All right, we are working a sound. Play a sound here. Okay, and let's have a sound. Sound हमें यहाँ से तो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन आ रहा है. यहाँ से वी कैन ऐड इट, फाइंड अ साउंड एंड हैव अ कॉइन. यू गो एंड यू कैन सी दिस. इफ इट्स लाउडर यू कैन सॉफ्टन इट. ओके एंड यू कैन वी कैन यूज इट हियर. नाउ इस पॉप को चेंज कर देते हैं हम कॉइन में. ओके नाउ लेट्स टेस्ट इट अगेन. इट्स वर्किंग. ओके आई क्रॉस वन लेवल. दैट्स टफ. नाउ दिस इज द थिंग वी कैन डू. नाउ इट्स टाइम टू सी हाउ टू शेयर द प्रोजेक्ट. एंड यू कैन सी दिस शेयर बटन. लेकिन इससे हमें डायरेक्ट लिंक नहीं आएगा. फर्स्ट वी क्लिक ऑन दिस शेयर बटन. इससे क्या होगा, हमारा प्रोजेक्ट इनकी पब्लिक लाइब्रेरी में पब्लिश हो जाएगा. ठीक है, लेकिन पब्लिश हो गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी इसे देख सकता है. नो, वी हैव टू सेंड द लिंक टू आर फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड नॉट सो बेस्ट फ्रेंड्स. वी कैन सेंड दिस टू एवरीवन. तो यहाँ पे करने के बाद ही हमें कॉपी लिंक मिलता है. विल गेट दिस कॉपी लिंक आफ्टर क्लिकिंग ऑन शेयर ओनली. सो क्लिक ऑन दिस कॉपी लिंक एंड हियर यू गॉट इट. कॉपी दिस एंड सेंड दिस टू मी ऑन डिस्कॉर्ड. आई विल बी वेटिंग फॉर इट.